गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल दृष्टि कुकिंग धमाका। तो आज मैं आप लोगों के साथ ये टेस्टी वेज बिरयानी बनाने की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कमेंट शेयर करें, और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जरूर प्रेस करें बेल आइकन को, ताकि आपको मेरे सारे नए अपलोड्स क्विकली मिल सके। तो चलिए गाइस, देख लेते हैं कि टेस्टी वेज बिरयानी बनाने के लिए हमारे पास इंग्रेडिएंट्स क्या क्या है और इसे बनाने का मेथड क्या है। तो गाइस, वेज बिरयानी बनाने के लिए हमने यहाँ पे ले लिया है पोटैटो, कैरेट, जिंजर गार्लिक पेस्ट, टोमेटो, बीन्स, शाही बिरयानी मसाला, गरम मसाला। यहाँ पे हमने जीरा और रेड चिली फ्लेक्स को रोस्ट करके इसका पाउडर बनाया है, ये हमने घर में ही बनाया है। ऑयल, सॉल्ट, रेड फूड कलर के लिए। रेड फूड कलर अगर आप वेज बिरयानी में ऐड करते हो तो इसका कलर बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। ब्लैक पेपर, स्टार एनिस, ये हमने 2 लिया है, देख सकते हो आप। यहाँ पे 2 बड़ी ग्रीन चिलीज, हमने इसे बीच से काट लिया है। दालचीनी, तेजपत्ता, 2 लिया है हमने, बड़ी बड़ी तेजपत्ता लिया है। जीरा, लौंग, बटर ऐड किया है। 2 टेबलस्पून हमने यहाँ पे बटर लिया है। आप चाहे तो बटर की जगह घी भी ले सकते हो, लेकिन बटर ऐड करने से ज़रा अच्छा टेस्ट आता है। 2 कप हमने यहाँ पे वेज बिरयानी का जो राइस आता है वो लिया है, बिरयानी राइस लिया है। और इसे बनाने के लिए आपको जैसे कि पता है, अगर आप 2 कप राइस ले रहे हो तो आपको 4 कप वाटर लेना पड़ेगा। इस कप में हमने राइस निकाला था 2 कप, तो इसी कप में हम 4 कप्स वाटर लेंगे इसे बनाने के लिए। हमने यहाँ पे रॉ राइस को ज़रा भून लिया है। तो चलिए गाइस, देख लेते हैं कि ये टेस्टी वेज बिरयानी का मेथड क्या है, बनाने का मेथड क्या है। वेज बिरयानी हम प्रेशर कुकर में बनाने वाले हैं, तो पहले आपको कुकर गरम कर लेना है, हीट कर लेना है। कुकर गरम हो गया है तो अब हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल। ऑयल हमने ऐड कर लिया है तो अब हम इसमें ऐड करेंगे बटर। बटर हमारा मेल्ट हो गया है तो अब हम इसमें ऐड करेंगे तेजपत्ता। अब दालचीनी, जीरा, लौंग, स्टार एनिस, ब्लैक पेपर और ग्रीन चिली को भी आपको ऐड कर लेना है और इसे मिक्स कर लेना है। अब ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। आप देख सकते हैं गाइस, हमने यहाँ पे ऐड कर लिया जिंजर गार्लिक का पेस्ट, और आपको इसे मिक्स भी कर लेना है बाकी सारे मसालों के साथ। अब हम वेट कर लेंगे जब तक कि हमारा मसाला अच्छे से भुन नहीं जाता। मसाला हमारा हो चुका है तो अब हम इसमें ऐड करेंगे पोटैटो, अब ऐड करेंगे बीन्स, अब ऐड करेंगे कैरेट, अब ऐड करेंगे टमाटो। इसे हम मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन सारे इंग्रेडिएंट्स को। आप देख सकते हैं बिल्कुल इसी तरह आपको इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है मसाले के साथ। अब ऐड करेंगे सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट। अब हम प्रेशर कुकर का लीड बंद कर लेंगे और वेट कर लेंगे 3 मिनट तक, जब तक कि मसाला बाकी वेजीज के साथ अच्छे से भुन नहीं जाता। यहाँ पे जो 4 कप वाटर हमने लिया था, हमने इसे बॉईल कर लिया है, आप देख सकते हो, क्योंकि हॉट वाटर ही हमें ऐड करना है वेज बिरयानी बनाने के लिए। 3 मिनट्स हो चुका है और हमारा मसाला वेजीज के साथ अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा मसाला। गरम मसाला ऐड करेंगे, अब ऐड करेंगे शाही बिरयानी मसाला, और अब हम ऐड करेंगे हमारा होममेड मसाला जो हमने रेड चिली फ्लेक्स और जीरा को रोस्ट करके बनाया था। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब देख सकते हैं हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, तो अब हम इसमें हमारा राइस डाल देंगे, रॉ राइस। इसको भी अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। राइस को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है तो अब हम इसमें हमारा वाटर डाल देंगे जिसे हमने बॉईल कर लिया था। हमने यहाँ पे बॉइल्ड वाटर ऐड कर दिया है, तो अब हम इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम प्रेशर कुकर को लीड से कवर कर देंगे और इसे मीडियम फ्लेम में बनने देंगे और वेट करेंगे 2 विजल्स आने तक।
क्योंकि 2 विजल्स के बाद हमारा वेज बिरयानी बनके रेडी हो जाएगा। आप देख सकते हैं 10 मिनट्स के बाद हमारा वेजिटेबल बिरयानी बनके रेडी हो चुका है और हमने इसमें फूड कलर भी ऐड कर चुका है। तो आपको पहले फूड कलर को वाटर के साथ मिक्स करके इसमें ऐड करना है और उसके बाद इसको मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हैं गाइस, हमने इसे सर्व कर लिया है। तो ये थी हमारी टेस्टी वेज बिरयानी बनाने की रेसिपी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर करें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ज़रूर प्रेस करें बेल आइकन को ताकि आपको मेरे सारे नए अपलोड्स क्विकली मिल सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।